हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पर बोर्न इन अक्टूबर। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। ये है क्रोकोडाइल का मेटिंग डिस्प्ले। और पहले के ज़माने में कार्टून का साउंड कुछ इस तरह से बनता था। तो सेथ रोगन है वन ऑफ माय फेवरेट एक्टर, जिसका वॉइस बहुत ही ज़्यादा फनी है। Yes! Yes! I'm walking a frog on a leash! Yes! This is awesome! Yeah! आपको गाड़ी के अंदर सेफ रखने के लिए यह है वन ऑफ द बेस्ट इन्वेंशन इन मॉडर्न अमेरिकन हिस्ट्री। हर घर में जैसा होता है, एक भाई को डांट पड़ रही है और एक भाई मजे से उसमें बैकग्राउंड म्यूजिक दे रहा है। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही होता है, मैं भी ऐसा ही करता हूँ, एक्सेप्ट कार की जगह ये रहता है। यहाँ पर देख सकते हैं दीदी का लक बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, और भी ज़्यादा मज़ा आता अगर फोन पानी में डूब जाता है। वाह वाह, क्या बात है। ऐसे ही सजा के अपने बच्चे को कार्टून देखने को बैठाओ, कार्टून को स्ट्रोक आ जाएगा किडनी पे। काश मेरे पास ऐसा सीक्रेट वेपन होता। ये आदमी सोया हुआ था, अचानक उठ के आया, इसलिए इसको पता नहीं इसका कैंप चांद पे है या फिर धरती पे। आप लोगों ने ऐसा गिम्बल तो देखा ही होगा। लेट मी प्रेजेंट टू यू बायो गिम्बल। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।